आगे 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 इतना बहुत हो जाएगा। हां जब चढ़ जाए पूरा बना दो। इसे पड़ी है ठीक है इसका भी दिवाली ये पूरा गंगा हो गया। ये ऐसा ऐसे ही साफ करते पूरा पीछे एक इधर मिला ये पता लगाओ और दो इधर लगाओ इसको जो फिर तो काम हां हां हो गया राम राम बिना जो बोला तो उधर हो जाता बात नहीं करेगा ऊपर जाए ऊपर टंगी जाए बढ़िया ठीक है अभी इधर वो तो जंप कर दिया ये तो बेटा राम दे इधर तेल फोन कर लो चले एक है दो किसको लेके नहीं वो तो टायर बना दो अच्छा एक और है पतला लो दो तो मूवी दिखा सीधा कर एक सिरा ले जा ये फसल वाला नहीं वाला दिखा रहा है वो निकलने का प्रियो होगा पूरा रेडी कर जा रहा है और जस्ट भी आ रही है देखा अंदर ही हां बता बैग में लाओ तो बैग में अरे ये में हां लगो ना हो जाए दिन तो कर लो भाई
कहाँ चालू नहीं कर रहे? विशाल हटा के पीछे थोड़ा सा फोटो जगह ऊपर चला के मारा था नहीं वो निकल जाए होगा थोड़ा और नजदीक हो जाओ। और इधर लो वही थोड़ी कर रहा है, छोटा था वो तो हल्का हो जाएगा। बस कलम टाइट कलम के पूरे काम नहीं करेगी। बस जल्दी ना और टाइट कर दो, पूरा टाइट कर दो मत। अब लगाओ आगे पर निकलवाओ पहले साफ कर, ये तभी निकलेगा, नहीं तो निकलेगा नहीं। पहले चक्कर नीचे साफ कर दे। आई जाके साफ कर अब कितना खिंचवा के बना रोक लेता हूं, तो निकलेगा तो सब आ जाए। अब आ जाए
रसिया हल्का पढ़ा देता हूं ना, तुम गुस्सा हो रहे हो। चलो कराओ मुंशी किशोर वीडियो बना ले। ये तो ठीक है बना, थोड़ा आगे कर दो, जोर मार। थोड़ा वजन बढ़ा ना, थोड़ा और आगे बढ़ाता हूँ, खींच रहा हूँ। हाँ चल नहीं भाई, चक्को का नया वाला में थोड़ा आगे खींच के रखो। चाचा नया पुरान का अगर हम भाई चक्को नहीं बोल लगाओ जला हो, चक्को नहीं बगल उम्मीद ये बा देखि का होला। लाओ हो क्या लाओ मिला पैक करो जिन करवा का सारा दिन चक्का कर तभी निकल पाएगा। आवाज खाली कर दो मिटिया। ए डीसीपी ए थोड़ा आवाज मिटिया। चलो चलो पहले हम लोग ये तो देख जगह आई और भाई पाइपिंग पर तो नहीं लाओ भाई अरे एकदम हीरो और पीछे वहाँ गाड़ी छूट भड़ा चला के न्यू वीडियो बनाओ ऊपर अरे सब न्यू वीडियो बनाओ लेकर का हाल होता है ठीक नहीं का होता है। अरे बेस्ती ना कराए हुए यार बताइए कैसा हो
इसको निकलने दो, इधर निकलने दो। बाद में 15 दिन निकल फिर ही बात निकल जाएगा तो निकल जाइए।